हेलो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए। आज का हमारा टॉपिक है अल्ट्रासोनिक मशीनिंग, जिसको अपन बोलते हैं यूएसएम, अल्ट्रासोनिक मशीनिंग। ओके, इसके अंदर अपन जानेंगे कि इसकी क्या वर्किंग होती है, क्या उसमें पूरा प्रोसेसर होता है। तो सबसे पहले अपन देखेंगे कि ये मेन एलिमेंट्स ऑफ अल्ट्रासोनिक सिस्टम शो किया गया आपको स्क्रीन के ऊपर। इसके अंदर यहाँ पे सबसे पहले अपन को वर्क पीस दिखाया गया है, जिस वर्क पीस के अपने मटेरियल रिमूव करना है, जो सेक्शन अपन को चाहिए डिज़ायर सेक्शन, उसी तरह का अपन टूल लेंगे। इसके अंदर अपनी कंसंट्रेटर दिया हुआ होता है, जो कंसंट्रेटर क्या करता है, अपने जो भी अल्ट्रासोनिक वेव्स जो आती है उसको कंसंट्रेट करके टूल के ऊपर ट्रांसमिट करता है। यहाँ पे अपना मैग्नेटोस्ट्रिक्टर ट्रांसड्यूसर लगा हुआ है, जो कि ट्रांसड्यूसर करता है काम इसको अल्ट्रासोनिक वेव्स की फॉर्म में आगे टूल तक ट्रांसमिट करने का। और ये पूरा अपना सिस्टम दिया गया जो कि लीड्स टू ट्रांसड्यूसर वाइंडिंग। यहाँ पे अपने ट्रांसड्यूसर से कनेक्ट है वाइंडिंग के थ्रू, और यहाँ पे अपनी बहुत ज़्यादा हीटिंग सेक्शन हो जाएगा तो अपनी कूलिंग वाटर इन करेंगे एंड कूलिंग वाटर इस तरफ से आउट कर देंगे। ओके, जैसे अपना सिस्टम चलता है, इसके अंदर मैग्नेटोस्ट्रिक्टर ट्रांसड्यूसर आता है सबसे पहले। इसका काम क्या होता है मेन, ये करता है एनर्जाइज एट द अल्ट्रासोनिक फ्रीक्वेंसी एंड प्रोड्यूस स्मॉल एम्पलीट्यूड वाइब्रेशंस। ये एक वर्किंग है इसकी। ओके, नेक्स्ट आता है अपने कंसंट्रेटर, जो अपने एम्पलीट्यूड्स होंगे वो अपने कंसंट्रेटर को ट्रांसमिट करेगा। मेन कंसंट्रेटर ये है अपना, दिस इज़ अ कंसंट्रेटर। ओके, सच ए स्मॉल वाइब्रेशन इज एम्पलीट्यूड यूजिंग द मैकेनिकल एम्पलीफायर दैट होल्ड्स द टूल। ये एक टूल को होल्ड करके रखता है और मैकेनिकल जो वाइब्रेशन होते हैं, एम्पलीफायर्स होते हैं, उस सब चीज़ को ये टूल तक ट्रांसमिट करता है। देन एब्रेसिव स्लरी, एब्रेसिव स्लरी के लिए अपन एक नोज़ल लगा देते हैं, जिसके कारण जो भी एब्रेसिव पार्टिकल्स होते हैं वो नोज़ल के थ्रू एक जेट के थ्रू अपने जो स्ट्राइक कर रहा है टूल वर्कपीस के साथ में, उसके बीच में अपन एब्रेसिव पार्टिकल डाल देते हैं। तो इसके बाद द एब्रेसिव स्लरी इज़ पम्प्ड बिटवीन द ऑसिलेटिंग टूल एंड ब्रिटल वर्कपीस। ओके, एब्रेसिव स्लरी जैसे ही दोनों वर्कपीस के आई तो अपनी टकराने से वाइब्रेशन होने के कारण ये स्ट्राइक करेगी, स्ट्राइक होने से मटेरियल रिमूव होने लगेगा अपने वर्कपीस का, और वर्कपीस जो अपन लेते हैं ये अपने ब्रिटल ले सकते हैं। ओके, इसमें अब जो इसका एक प्रेशर इंड्यूस होता है उसको बोलते हैं ए स्टैटिक प्रेशर। इसमें स्टैटिक प्रेशर इज़ अप्लाइड इन द टूल वर्कपीस। ये टूल एंड वर्कपीस के बीच में जो अपनी स्टैटिक प्रेशर अप्लाई होता है ड्यू टू द कंसंट्रेटर वाइब्रेशन। ओके, इंटरफेस दैट मेंटेन्स द एब्रेसिव स्लरी। तो ये मेंटेन्स क्या करते हैं, जो भी यहाँ पे एब्रेसिव स्लरी होती है उसको मेंटेन करके चलते हैं। ओके, तो ये अपना मेन एलिमेंट्स हो गई सारे के सारे। ओके, देन अपना इसका अपन देखने की इसके अंदर कौन कौन से फेज़ आए थे अपने। सबसे पहले अपन ने देखा कि यूएसएम अल्ट्रासोनिक मशीनिंग अपन पढ़ने जा रहे हैं। इसमें अल्ट्रासोनिक फेज़, इसके अंदर अपने देखा कि अल्ट्रासोनिक फेज़ के अंदर जो भी इसके वाइब्रेशन अल्ट्रासोनिक वेव्स के ट्रांसड्यूसर इसमें था प्रेजेंट, ये सारे इसमें मेन एलिमेंट्स आ जाते हैं। बाद में अपन ने एब्रेसिव पार्टिकल्स ऐड किए, जो कि टूल्स के ऊपर, टूल्स के थ्रू जैसे वाइब्रेशन, टूल्स क्या करते हैं, स्टैटिक लोड करते हैं, उसमें अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशन होने लगते हैं टूल्स के बीच में, एंड टूल्स एंड वर्कपीस के बीच में अपने एब्रेसिव पार्टिकल जैसे ही आएंगे तो रिमूव होना शुरू। तो ये एक कंप्लीट फेज़ डायग्राम हो गया इस पूरे प्रोसेस का। तो अगर आपको हमारा अल्ट्रासोनिक मशीनिंग का टॉपिक पसंद आया तो आप इसको लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। थैंक यू।